पहले इंजन के सारे पार्ट्स को खोल लिया गया यहाँ पर, और उसके बाद हम इसकी क्लच प्लेट के ऊपर काम करने हैं आज। तो क्लच प्लेट पे रिगार्डिंग हम इस पर काम करेंगे। तो देखिए क्लच प्लेट हमने खोल ली है और इसको वॉश कर रहे हैं हम पेट्रोल से कि इसके ऊपर जो डस्ट है बाकी पार्ट में हट जाए, और ब्रश और बाकी चीज़ों से हमने इसको साफ़ किया। और तब तक साफ़ कर रहे हैं हम जब तक ये साफ़ नहीं हो जाता। और फिर बाहर वाले कवर को भी हम साफ कर लेंगे। साफ करने के बाद खराब वाले जो क्लच प्लेट है, और उसके बाद उसकी जगह हम नए वाले रिप्लेस करेंगे नए वाले क्लच प्लेट के साथ, और उसको ऐड कर देंगे। ये हम सिर्फ इतना कर रहे हैं कि क्लच प्लेट को रिपेयर कर रहे हैं, नया सेट नहीं डाल रहे हैं हम क्लच प्लेट का पूरा। इससे क्या है कि गाड़ी चलती रहती है, और क्लच प्लेट घिस गया है तो यहाँ पर हम ऐड कर देंगे इसको और सेट कर देंगे। एक एक करके सारे स्क्रूज और नट बोल्ट्स को भी हम टाइट कर लेंगे जो हमारे पास टूल्स हैं। सारे नट को सेट करके ऐड कर लेंगे। इसके बाद इस पार्ट को भी कर लेंगे और इसको भी ऐड कर लेंगे।
कवर को सेट करके इसको बंद कर देंगे हम लोग। इसके डिस्क को खोल लेंगे इसके, क्योंकि इसके डिस्क में प्रॉब्लम हो। कस्टमर ने नया डालने से मना कर दिया था। उसने कहा था कि सिर्फ इसको रिपेयर करना है और ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ ये करना है कि रिपेयर करके इसको चला दीजिए। क्योंकि नया जो आ रहा था वो आ रहा था 2500 के आसपास। तो कस्टमर इसीलिए मतलब सर इसको रिपेयर कर देना, तो हम इसको रिपेयर कर देंगे और इसके अंदर जो भी पार्ट्स ख़राब हो गए होंगे तो वो हम इसके अंदर डाल देंगे। पहले तो मैं लगा रहा इसको सेट करने के लिए, बहुत कोशिश के बाद भी ये सेट नहीं हो रहा था और बहुत कोशिश करी मैंने दबाने की, इसको दब ही नहीं रहा था ब्रेक। फिर कुछ देर के बाद दबाते दबाते इसको पूरी तरह से सेट हो पाया। जब मुझे लगा ये नहीं हो पा रहा तो मैंने इसको पेट्रोल से और धोया और धोने के बाद इसको पूरी तरह से सेट कर दिया। इस टाइप से इसको अंदर की तरफ लेके आने की कोशिश कर रहा था, फिर भी अंदर की तरफ नहीं जा रहा था दबाने के बावजूद भी। एक तो सेट हो गया था, दूसरे वाले पे बहुत मेहनत करनी पड़ रही थी, बहुत देर हो गया था इसको करते हुए, ये दब ही नहीं रहा था। अब मैं पूरा दम लगा रहा था, दम लगाने के बावजूद भी अंदर की तरफ नहीं जा रहा था ये। आखिरकार मेरी मेहनत रंग गई, एंड ऑफ द मोमेंट ये सब कुछ ठीक हो गया और उसके बाद मैंने इसको सेट आखिरकार कर दिया। फिर उसके बाद जो चीज़ें थी उसके पार्ट्स के अंदर सारी चीज़ों को टाइट किया, पार्ट्स डाले और इसको फिर धीरे धीरे इसके नट्स को टाइट किए, बोल्ट सारे टाइट करे, क्लच प्लेट्स को अच्छे से टाइट करा और स्क्रू सारे टाइट करने के बाद क्लच प्लेट के लिए कस्टमर की रिक्वायरमेंट थी इसलिए मैंने कर दिया ये सारी चीज़ें और टाइट करके सारी तरह से टाइट करने के बाद चेक भी कर लिया मैंने। फिर मैंने चैन कवर खोल लिया, चैन कवर खोलने के बाद इसकी सफाई करी। सफाई करने के बाद चैन कवर उसके पास में